कोच दे भी एंटायर 50% ऑफ लगा हुआ होल स्टोर ते बोलो ने गाइस 30% ऑफ लाया स्टोर वाइड 50% ऑफ ऑन गैस ओके थैंक यू सो मच सया ली ते भी 50% ऑफ A6 ते भी 50% ऑफ 50% ऑफ लगा स्टोर वाइड I'm not recording ये सिटी साइड दे पुराने सिडनी दे विच घर किदा दे आ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੋਪ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਹੋ ਗਏ ਅੱਜ ਉੱਠ ਕੇ ਰੈਡੀ ਹੋ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਯਾਰ ਆਊਟਲੈਟ ਨੂੰ ਇਹ ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਟ ਆਊਟਲੈਟ ਆ ਉਹ DFO ਵਾਲਾ ਨਹੀਂ ਆ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਡਿਫਰੈਂਟ ਆਊਟਲੈਟ ਦਿਖਾਈਏ ਉੱਥੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਬ੍ਰਾਂਡਸ ਡਿਫਰੈਂਟ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਵਾਲੇ ਆਊਟਲੈਟ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ ਆ ਉੱਥੇ ਆਲਰੇਡੀ ਬਲੈਕ ਫਰਾਈਡੇ ਸੇਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਕੀ ਮਾਹੌਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਾ ਕੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਲਰੇਡੀ ਔਨ ਦਾ ਵੇ ਹੀ ਹਾਂ ਗੱਡੀ 'ਚ ਤੇਲ ਤੂਲ ਪਵਾ ਲਿਆ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦਾ ਵੈਦਰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਪੂਰੀ ਧੁੱਪ ਆ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੀਂਹ ਕਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਸੀ ਪਰ ਸਟਿਲ ਵੈਦਰ ਘੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਗਾਇਸ ਹੁਣ ਨਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਰੁਕਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿਖਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿਟੀ ਸਾਈਡ ਦੇ ਪੁਰਾਣੇ ਸਿਡਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਿਡਨੀ ਸਿਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕੋਲ ਕੋਲ ਵਾਲੇ ਘਰ ਆ ਨਾ ਇੱਦਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਘਰ ਆ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਲੈਂਡ ਦੀ ਬਹੁਤ ਆ ਘਰ ਚਾਹੇ ਜਿੱਦਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਲੱਗਦੇ ਆ ਇਹ ਵੈਸੇ ਪਿੱਛੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਘਰ ਸਿਡਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁਰਾਣੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ ਇਹ ਸਿਡਨੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਏਰੀਆ ਆ ਇਹ ਆਈ ਥਿੰਕ ਨਿਊ ਟਾਊਨ ਦੇ ਕੋਲ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਆ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਰੀ ਹਿੱਲ ਦੇ ਵੱਲ ਜਾਂਦੇ ਆ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੋਰ ਭੀੜੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਅਤੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਘਰ ਦਿਸਦੇ ਆ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਪੁਰਾਣੇ ਟਾਈਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਿਜ਼ਾਈਨ ਕਿੱਦਾਂ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਸੀ ਘਰ ਡੁਪਲੈਕਸ ਵਾਂਗੂ ਘਰ ਬਣੇ ਹੋਏ ਆ ਇੱਕ ਹੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਦੋ ਘਰ ਬਣਾਏ ਇੱਕ ਇੱਧਰਲਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਇੱਕ ਉੱਧਰਲਾ ਪੋਰਸ਼ਨ ਇਹ ਸਾਰੇ ਘਰ ਹੁਣੇ ਆ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 100-100 150-150 200-200 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੇ ਆ ਗਿਆ ਬਰਕਨ ਹੈਡ ਪੁਆਇੰਟ ਤੁਸੀਂ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਪਾਰਕਿੰਗ ਇਸ਼ੂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਬਿਲੀਵ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਬਟ 45 ਮਿੰਟ ਹੋ ਗਏ ਵੇਟ ਕਰਦੇ ਨੂੰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਪਾਰਕਿੰਗ ਨਹੀਂ ਮਿਲੀ ਥੱਲੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਵੀ ਘੁੰਮ ਲਿਆ ਮਿਡ ਵਾਲੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਵੀ ਘੁੰਮ ਲਿਆ ਹੁਣ ਟੋਪ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਵੀ ਹਾਂ ਬਟ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਪਾਰਕਿੰਗ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀ ਇੱਕ ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਪਾਰਕਿੰਗ ਮਿਲੀ ਆ ਪੂਰਾ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਗਾਇਸ ਇੱਥੇ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਰਕਿੰਗ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਜ਼ੀ ਆ ਗਾਇਸ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਇੰਨੀ ਦੁਨੀਆ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਸਾਰੀਆਂ ਪਾਰਕਿੰਗਾਂ ਖੁੱਲ੍ਹ ਆ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਪਾਰਕਿੰਗ ਲੱਭਦੇ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘੰਟਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਈਵਨ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖੇ ਹੋਣੇ ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਵੀ ਲੱਗੇ ਆ ਪਾਰਕਿੰਗਾਂ ਲਵਾਉਣ ਲਈ ਆਹ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਪੂਰਾ ਮੈਨੇਜ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਸ਼ ਹੋਇਆ ਇੱਥੇ DFO ਨਾਲੋਂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਟਰ ਲੱਗਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹਦੀ ਲੁੱਕ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਬਣਾਈ ਆ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕੁਝ ਕੈਫੇਜ਼ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਸ ਆ ਜਿਹੜੇ ਵਾਟਰ ਫਰੰਟ 'ਤੇ ਬਣੇ ਆ ਐਂਟਰ ਕਰਦੇ ਹੀ ਬ੍ਰਾਂਡਸ ਦਿਖ ਰਹੇ ਆ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਹੈਗਾ ਜੀ ਕਾਠਮੰਡੂ ਦੇਖੋ ਪਿਊਮਾ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਸ਼ ਲੱਗਾ ਬਲੈਕ ਫਰਾਈਡੇ ਦੀ 50% ਆਫ ਲੱਗਾ ਸਟੋਰ ਵਾਈਡ ਹੀ ਬੱਲੇ ਸਟੋਰ ਵਾਈਡ ਹੀ 50% ਆਫ ਆ ਅਕੈਡਮੀ ਬ੍ਰਾਂਡ ਔਰ ਸੁਪਰ ਡਰਾਈ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਆਊਟਲੈਟ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਹੈ ਹੋਲ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦਿਖਾਉਣਾ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ ਉੱਪਰੋਂ ਦੇਖੋ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਪਰੋਂ ਐਨ ਨਾ ਟ੍ਰਾਂਸਪੇਰੈਂਟ ਬਣਾਇਆ ਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਇੱਧਰ ਬ੍ਰਾਂਡਸ ਵਗੈਰਾ ਸਾਰੇ ਹੈਗੇ ਆ ਤੇ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਦੀ ਲੁੱਕ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਆ ਤੇ ਗਾਇਸ ਦੁਨੀਆ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਮਤਲਬ ਆਈ ਜਾਂਦੇ ਜਾਈ ਜਾਂਦੇ ਸ਼ੋਪਿੰਗਾਂ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਹੋਏ ਆ ਸਾਰੇ ਬਲੈਕ ਫਰਾਈਡੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਸਾਹਮਣੇ ਹੈਗਾ ਨਾਇਕੀ ਸਟੋਰ ਉੱਥੇ ਵੀ ਚੱਲਦੇ ਆ ਨਾਇਕੀ ਸਟੋਰ ਦੇਖਦੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਇਕੀ ਸਟੋਰ ਤੇ ਵੀ 40% ਆਫ ਲਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਗਾਇਸ ਜਿੱਧਰ ਮਰਜ਼ੀ ਦੇਖ ਲਓ 50% ਅਪ ਟੂ 50% ਆਫ ਗਾਇਸ ਟੋਮੀ ਹਿਲ ਫਿਗਰ ਦੇ ਬਾਹਰ ਲਾਈਨ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਦੀ ਸੇਲਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ 50-50% ਆਫ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਸੇਲ ਹੀ ਸੇਲ ਆ ਬਲੈਕ ਫਰਾਈਡੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਬਾ ਕੇ ਕਰੋ ਤੁਹਾਡਾ $500,000 ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਗ ਭਰ ਕੇ ਲਜਾਓਗੇ ਗਾਇਸ A6 ਤੇ ਵੀ 50% ਆਫ ਲੀ ਤੇ ਵੀ 50% ਆਫ ਗਾਇਸ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੈਰਾਨ ਹੁੰਦੇ ਹੋਣੇ ਆ ਕਿ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ 50% ਆਫ ਹੀ ਲੱਗਾ ਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਸਾਈਜ਼ ਮਿਲਣ ਦੀ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਚੀਜ਼ ਪਸੰਦ ਆਉਣ ਦੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੇ ਇਹ ਪੁਰਾਣਾ ਸਮਾਨ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੱਢਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ
सो इस करके जिथे भी देखोगे ना हुण आ देखो शेरटन करके आ इत्थे 60% ऑफ लाया इन्होंने। हुण तुहानू गैस ते दिखाउने आ, गैस वालिआं ने भी ऑफ लाया हुआ 30% ऑफ, इन्होंने भी 30% ऑफ लाया। इन्होंने कहा जे बाय टू टेक फरदर 20% ऑफ, मतलब जे तुसीं कहो कि दो चार चीज़ां बंदा लै ही लैंदा तो ऑलरेडी 50% ऑफ ऑन गैस। ईवन गैस दियाँ जीन्स से बहुत बड़ा ऑफ लगा है, 50% ऑफ ही है ये देख लो, मतलब $60 की पैनी है गैस की जीन। तो क्वालिटी तुहानू पता है, क्वालिटी वेरी नाइस है यार। जीन्स के विच देखो गाइस वाइट जीन लगी है, ये लगी $100 की, तो जे ये 50% ऑफ मिल गया 30% ऑफ स्टोर वाइड है, तो जो उदा जे एक एक्सट्रा एक चीज़ लेने तो फिर 50% ऑफ आ, तो 50% ऑफ के हिसाब ना यह $50 की है। सो बहुत ही रीजनेबल प्राइस लगे है। वैसे गल सही है गाइस, जे ऑफ लेना आ तो ब्लैक फ्राइडे वाले दिन ही आउटलेट आओ, क्योंकि हर जगह ऑफ पे यार, बस बंदे का मन करता कि बस समान चक्की चलो। तो गाइस एक आ जीन पसंद आई है, हुण मैं इहदा साइज देख लिया है, तो साइज भी आ अपनी, बाकी हुण इहनू ट्राई करके देखते हैं, अंदर जाके ट्राई करते हैं। गाइस ट्राई रूम के विच चेक की है आ जीन, तुसीं देख सकते हैं आ पसंद आई है, एक काफ़ी वधिया जीन लग रही है। इहदा जिहड़ा स्टफ आ ये गाइस बहुत वधिया है, सो स्टफ करके ही आ। मैनू थोड़ा पतलिया पतलिया जीना पसंद नहीं, जिन्हों के स्टफ बहुत सोहने होंगे तो वधिया। वैसे ये उदा $120 की लाई है, बट ऑफ से आपां नूं मिल जानी है, तो ये आपां मैं सोचदा एक चक लैने आ, तो होर जगह जाके देखते हैं कितों कितों आपां होर शॉपिंग करनी है। अभी देखो आह वाली मैं लई सी टी शर्ट आ जॉर्डन की, बट यदा स्टफ बहुत वधिया है, सो इदा स्टफ दी टी शर्ट होर भी देखते हैं। आपां नूं आ भी पसंद आया, इहदा प्राइस हैगा गाइस $90 का, तो ये आपां नूं 30% ऑफ मिलना है। सो मैं सोचता कि आ भी आपां लै ही लैने आ, गाइस आ दो चीज़ां इत्थों लै लैने आ, तो बाकी फिर आपां जाके किसी होर ब्रांड से देखते हैं। का पजामा जिहड़ा देखिया तो आ भी वधिया लग रहा यार, मैं सोचता यह भी लै लाँ गैस का, यह भी कंफर्टेबल बहुत है ये, तो यह हैगा $90 का। समझ ली इदा दे कंफर्टेबल कपड़े वधिया लगते हैं। थैंक यू सो मच सर। आप हूँ गैस तो शॉपिंग कर ली है डन, आप चलते हैं गैस किसी होर ब्रांड से, तो आह वाला तो हो गया डन, तो जाके देखते हैं होर पासे कितने कितने ऑफ लगे हुए हैं, तो उतो चकते हैं। तो वैसे तो मैं भुख भी लगी जाती है, गए आप अरमानी दे, तो हूँ अरमानी दे जाके देखते हैं, इन्होंने भी 30% ऑफ लगा। अरमानी के शूज़ बड़े घैंट घैंट लगे है गैस, डिफरेंट डिफरेंट शूज़ मुंडिया के सैक्शन के ज़्यादा गैस समान ही लगा, थोड़िया ही आइटम आया इन्हों के, एक्चुअल फॉर्मल ज़्यादा स्टफ लगा आ, लाइक सूट्स वगैरह ज़्यादा लगे आ, जीन्स या जिदा तो शर्ट्स इदा का फॉर्मल स्टफ इन्हों के ज़्यादा लगा इस टाइम। हूँ आप गैस जाके देखते हैं माइकल कोर या कोच के चलते हैं, उत्थे देखते हैं आपां नूं कोई नवे शूज़ पसंद आते कि नहीं। जिहड़े आह वाले शूज़ आ इह भी माइकल कोर दे लए हुए आ, इहदे नाल दे कोई डिफरेंट कलर दे देखते हैं माइकल कोर दे लगे कि नहीं। माइकल कोर दे शूज़ देखते हैं जां आ टी शर्ट देखते हैं, $100 की लगी आ। इहदा गाइस एक्सपीरियंस वधिया रहा, मैं लभदा पिया सी शूज़ बट मैन शूज़ है ही नहीं, सारा कुछ ज़्यादातर ज़्यादा चीज़ा इन्होंने कुड़ियों की रखी आ। हुण गाइस आ गए आपां कोच दे, कोच दे भी एंटायर 30% या 50% ऑफ लगा होया होल स्टोर ते, ते देखते हैं अंदर जाके की कुछ मिलता है, आ जाओ फिर। गाइस अंदर रश चेक कर सकते हैं कितना ज़्यादा रश आ, सारी दुनिया ऑफ दे चक्कर जाई आ, ते ऑफ दे विच मैं भी मैन शूज देख लैना जे एक आ कोच दे शूज काफी नाइस लग रहे आ। इहदा प्राइस हैगा आ 450 दा, ते ऑफ पा के आपां नूं $250 दे पैणे आ। ते इहदे शूज देखिया गाइस उहनां दी क्वालिटी खास मैनूं वधिया नहीं लगी, वो पेपर जे वरगे लगदे आ, तुहानूं मैं दिखाउणा।
देखो गाइस मैनू खास पतले जे आ शूज बहुत ही खास क्वालिटी है जिदा आ ले सी आ फिर भी वधिया है दिल नू लगे जे नहीं है मैनू और भी काफ़ी ब्रांड्स आ गाइस इत्थे हर तरह के ब्रांड्स लगे आ मीनस इन्हों तो इन्हों के स्टोर के बर्बरी आई थिंक है नहीं गा उत्थे बर्बरी के $380 के शूज लगे से मिस हो गए उदो लै लेने चाहिए सी पर कोई नहीं जे मेरा मन किया तो दोबारा फिर जावांगे पोलो दे देखते हैं कि 50% ऑफ पोलो दे लगा कि नहीं पोलो ने गाइस 30% ऑफ लाया स्टोर वाइड हूँ आप चलते हैं फूड कोर्ट भुख बहुत लगी है कुछ खाइए तो प्यास भी लगी है यार कुछ पीने भी है तो देखते हैं खाण पीन इन्हों के फूड कोर्ट के हाल है जो हैल्दी ऑप्शन से आता सबवे खा सकते हैं इतने तो बाकी फूड कोर्ट के इदा दप्शन आ और सी फूड है अगे तो उधर चारकोल चिकन आ भुख इन्नी ज़्यादा लगी है गाइस सबवे लिया सैंडविच खाने हैं मैं सोचता कि पीण नू जूस लिया जाए जिहड़ा सामने आ टॉप जूस गाइस इत्थों एक समूदी लई आ प्रोटीन शेक पीण नू टॉप जूस तो नाल आपां सैंडविच इंजॉय करते हैं अपना सैंडविच बहुत स्वाद आ खा पी के हुण किसी होर स्टोर दे विच देखदे आ कि जे कुछ पसंद आउंदा आ भुख बहुत लगी सी यार तुहानूं पता है कि शॉपिंग करदे टाइम भुख बहुत लग जांदी आ सो पहलां ही खा पी लिया आ ते खा पी के ते हुण आपां चलदे आ उपरले लैवल ते एफ शॉपिंग सेंटर दे गाइस इन्ने ज़्यादा लैवल नहीं हैगे आ एक ग्राउंड लैवल आ जिथे फूड कोर्ट बणिया लैवल 1 ते लैवल 2 ते रूफटॉप ते पार्किंग आ बस इन्ना ही आ इत्थे तुहानू मैं चीपेस्ट स्टोर दिखाउणा आ आस्ट्रेलिया दा जिहड़ा तुहानू वेस्टफील्ड हर एक शॉपिंग मॉल दे विच मिल जूगा उहदा नाम हैगा जी कॉर्नर इतने देखो $12 दी टी शर्टा लगियां बट जे तुसीं घर पाउणे आ कपड़े कुछ भी तुसीं लै सकदे आ कॉर्नर तो इस टाइम तो ब्लैक फ्राइडे करके इन्होंने 30% ऑफ लाया सो इस प्राइस के उत्ते भी तुहानू 30% ऑफ मिलता सारे स्टोर के जा लिया तो एक स्टोर रह ही चलिया सी अपना फेवरेट नाइकी नाइकी के स्टोर का तो गाइस मन खराब हो गया नाइकी का स्टोर उन्हें बंद करता वो तो मैं कह रही कि तुम रिकॉर्ड क्यों कर रहे हैं मैं तो यार अंदर जाना सी सोचा सी कि एयरफोर्स शूज शायद मिल जाते इतों 5:30 हो चुके हैं तो 5:30 बजे गाइस इन्होंने सारा कुछ बंद कर दिता है ईवन सारे स्टोर ने कहा कि असी जल्दी फिनिश करा वो चक्कर के इन्होंने हाफ एन आवर सारा क्लोज करता गड्डी दे लाइना देखो कि लंबी लगी शॉपिंग सेंटर तो बाहर आते ही पार्किंग एंटर होना जिन्ना औखा सी मैं लगता हूँ पार्किंग चो बाहर निकलना भी उन्ना औखा ही है हूँ भी गाइस मीह पैन लग गया तो निकलीए यार घर वालू मीह तेज़ हो गया कणिया पैन लग गई हैं जो तुम्हें वीडियो वधिया लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करियो तो चैनल नू सबसक्राइब कर दियो गगन आस्ट्रेलिया मिलते यार तुम्हें हूँ अगले ब्लॉग के सत श्री अकाल जी